नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका टेक्निकल ट्यूनर में। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे आप अपने ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन, चाहे वो किसी भी ब्रांड का हो, एलजी हो, हायर हो, बोश हो या आईएफबी हो, कोई भी ब्रांड, उसकी आप अपना टैप अडेप्टर कैसे अटैच कर सकते हैं, कैसे उसको इंस्टॉल कर सकते हैं। और साथ ही में हम जानेंगे इसके जो प्रॉब्लम्स आती हैं, जैसे लीकेज प्रॉब्लम, वाटर इनलेट प्रॉब्लम, हम इसको भी सॉल्व करेंगे। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं। You're a superhero. तो सबसे पहले जानते हैं कि टैब अडेप्टर को टैब के साथ कैसे कनेक्ट किया जाता है। आपको बता दूं, इंस्टॉलेशन के लिए, स्टैंडर्ड इंस्टॉलेशन के लिए ऐसे का एक स्विच चाहिए हमको, इसको पावर प्लग भी कहते हैं, और सेम ऐसे का ही टैब चाहिए जिससे फ्यूचर में लीकेज प्रॉब्लम ना हो। तो पहले हम इसको कनेक्ट कैसे करते हैं ये जान लेते हैं। तो जब हम वॉशिंग मशीन खरीदते हैं तो ऐसे की टैप मिलती है हमको साथ में, ऐसे की पाइप मिलती है हमको साथ में, जिसके जो होल्डर होते हैं वो ऐसे के होते हैं दो, एक ऐसे का एक ऐसे का। जो ये बड़ा वाला है ये लगता है टैप के साथ और ये लगेगा मशीन के साथ। इसको मशीन के साथ लगाना काफ़ी ईजी है। बस वाटर इनलेट का जो बना हुआ है हमारा, उसमें इसको कनेक्ट करेंगे और सिंपली घुमाएंगे क्लॉकवाइज, तो ये फिट हो जाएगा। इसको भी अच्छे से टाइट कर लेंगे हम। याद रखना कि प्लास या कोई और टूल इस्तेमाल नहीं करेंगे हम, क्योंकि ये प्लास्टिक का है, ये डैमेज भी हो सकता है। तो बात करते हैं अब इसको टैप के साथ कैसे कनेक्ट किया जाता है। तो सबसे पहले हम इसको यहाँ से खोलेंगे और यहाँ से नीचे दबाएंगे, ये ऐसे नीचे आ जाएगा और इसको ऊपर से खींच लेंगे हम, ये निकल गया ऐसे। अब अभी के लिए पाइप को साइड में रखते हैं, अभी काम इसका है। तो हम इसको भी अब खोल लेंगे अच्छे से, ताकि इंस्टॉल करने में कोई प्रॉब्लम ना हो। इसका जो सामान है वो भी निकाल लेंगे हम। ये ऐसे के दो होंगे, ये 3 पार्ट में हो गया है। लेंगे हम और इसको नीचे कर देंगे हल्का सा दबा के। अब अगर हम इसको लगा के कसेंगे अच्छे से स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से, तो आपकी वाटर की प्रॉब्लम बंद हो जाएगी। अगर आप वाटर लीकेज की प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हैं तो एक बात ध्यान रखिएगा कि जो ये रबड़ है, ये अडेप्टर के बीच में ही होता है, इस खोल के एक बार चेक कर लीजिएगा कि ये ठीक है कि नहीं। अगर ये डैमेज हुआ या साइड से कहीं से भी टूटा हुआ तो आपको वाटर लीकेज की प्रॉब्लम फेस होगी। तो इसको भी एक बार कर लीजिए चेक। अगर ये ठीक हुआ तो फिर इसकी होगी प्रॉब्लम, इसको आपने ठीक से कसा नहीं है, ठीक है। नट इसके बीच में से जाना चाहिए, ना कि इसके बीच ही में फंस के रहना चाहिए। ऐसे हम पहले इसको हल्का ढीला करके फिर कसेंगे और बाद में इसको टाइट कर देंगे, ताकि लीकेज की प्रॉब्लम बिल्कुल ना हो। अब जो तीसरी प्रॉब्लम है वाटर इनलेट प्रॉब्लम, तो उसके मेनली 3 रीज़न है। पहला तो फ़िल्टर, मैं दिखा देता हूँ फ़िल्टर कहाँ होता है। ये इसका फ़िल्टर है, ये जाली सी लगी हुई है, इसको हम फ़िल्टर कहेंगे। ये इसका फ़िल्टर है। कई बार इसमें भी जो गंदगी वगैरह फंस जाती है और ये ब्लॉक हो जाता है, जिससे पानी अंदर जाता नहीं है ठीक से। तो सिंपली हमको टैब खोल के, जो अडेप्टर है अच्छे से खोल के इसको साफ़ कर लेना है। या तो दूसरी प्रॉब्लम हो सकती है टैब की। अगर आप इस प्रकार का टैब नहीं यूज़ कर रहे हो तो भी आपको वाटर इनलेट प्रॉब्लम जो देखने को मिल सकती है, क्योंकि इसको हम प्रेशर टैप भी बोलेंगे। इससे प्रेशर बनता है तो ही अच्छे से पानी अंदर जाता है। नॉर्मल टैप यूज़ मत कीजिए आप, ऐसे का टैप यूज़ कीजिए। एक बार वाटर प्रेशर भी चेक करके देख लेना कि पीछे से वाटर अच्छे से आ रहा है कि नहीं, वाटर का प्रेशर अच्छा है कि नहीं। अगर वाटर प्रेशर कम हुआ फिर भी आपको वाटर इनलेट की प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है, ठीक है दोस्तों।
आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक में चाहते हैं ये भी कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद। You want me